बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम वलानुल्लाहि अदाइहिम। Imam Ali alayhi salam said, whoever says Alhamdulillahi Rabbil Alameen ala kulli hale while sneezing, his ears and teeth will not hurt. बुक गररुल हुक। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स छींक के वक्त कहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन अला कुल्ले हाल, तो उसके कानों और दांतों में दर्द नहीं होगा। किताब गररुल हुक।